वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग। हम लोग कहीं जा रहे हैं और टायर का हालत ये हो चुका है। चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं इसी हालत में। मौसम देख लीजिए काफ़ी सुहाना है। सबसे पहले आ गए हम लोग हवा फिल करवाने। राजा भाई के पास हवा फिल करवाने आ गए हैं। सोनू भाई खाना खा रहे हैं तो पहले से सर तैयार है। मालिक खड़ा होके काम करता है तो हम बैठ के काम करते हैं। पंचर है, यहाँ पे से हवा पूरा निकल रहा है। वाह वाह हो गया ये तो हम लोग आगे गिरते पड़ते। MRF जनाब MRF साहब, इन्हीं की कंपनी है। टायरे शायरे भैया अपने हथियार के साथ आ गए हैं और हमारी गाड़ी की मरम्मत होने जा रही है। बोले कि उधर कर दीजिएगा गाड़ी। भैया अपने मर्जी के मालिक है, ओनर का नहीं सुनते हैं जी। हथियार दीजिए, हथियार। रुक जा, उसका बाप निकलेगा क्या? उधर झुकाइए ना गाड़ी। क्या करना है? फिर से चलिए। अरे टायरों का ग्रेवयार्ड, ये कब्रिस्तान है टायरों का। जब हवा निकालने था तो भरे गए के लिए बैठ ना रहा हो, है ना जी? टायर बदमाशी पे उतर गया था इसलिए भैया मार रहे उसको। है भैया पूरा खुश है। मारिए मारिए, टायर बदमाशी कर रहा है। हाँ फिर से मारना शुरू हुआ। चल बदमाशी करेगा। गिराओ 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 ना। मिस्त्री साहब, मिस्त्री साहब। हाँ भाई ठीक है। ठीक है।
आपने या वजन न दो, ओए वजन न देना है, सो गए हो। पीछे का टायर लग गया है, अब आगे का टायर का बारी। गाड़ी को बिली करते हुए लेके चलो ना, टायर आके बाद में ले लियो। साला है का ना हो जाएगा तो इसका टेंशन क्या है। ये भी टायर लग गया और हमारी गाड़ी टन टन हो गई है। अब हम लोग निकलने वाले हैं और यहाँ पे अपनी खुशी से भाई को पैसा दिया जा रहा है। बोलिए इंग्लिश में बोलिए ना। 96 इंग्लिश में। 96 ये आ गया हमारा बिल। ये साला GST FST EST DST पता नहीं क्या का, सीधा 3700 रुपये। हम लोग टायर सही करवा लिया और अब निकल रहे घर की ओर। शायद रास्ते में हम लोग कहीं और चले जाएं, वो अलग बात है, लेकिन इरादतन हम लोग घर ही जा रहे हैं। न जाने है सवेरा कहाँ, जिंदगी हर पता अजनबी अजनबी बस सांसों की। बोला था आधे रास्ते में हम लोग का इरादा बदल सकता है। तो पहुंच गए महफिल खास। छोटू है, कितना टाइम लगेगा? हमारा खाना आ गया। खाना क्या है ये? खाना नहीं चिकन लॉलीपॉप। बिस्मिल्लाह करते हैं। खा पी के टाइट हो गए हम लोग, खा पी लिया है और अब फाइनली हम लोग घर जा रहे हैं। फाइनली एकदम तो घर पहुंच गए हैं। देखते क्या होता है। हमारे घर में बने छोले भटूरे। इसको हम नहीं खाया, खाने चले गए पगले पगले। खाएंगे अभी। तो ये था आज का व्लॉग। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।